Actually, this is the concept of the exchange of gases, right? How the exchange of gases take place, I already told you people that there is a concept of double circulation and exchange of gases almost same. ठीक है, double circulation में क्या है, वही चीज है कि blood circulate हो रहा है. double circulation में blood की circulation के ऊपर हम ज्यादा focus करते हैं, exchange of gases में हम ज्यादा focus करते हैं gases के ऊपर. ठीक है, concept is almost the same, मतलब process उसमें same ही चल रहा है. ठीक है, अब ये है क्या, this is if we say this is the alveoli, let's say this is a cross section of the alveoli or the air sac, right? The first, second is the blood vessel. You can make this in your notebooks if you want. Second is the blood vessels. This is the cross section of the blood vessel, let's say. And the third is the body tissues. So the body tissues that are making up the structures like this. You know, so these are the body cells or the body tissues, right? So there is an exchange of gases from the lungs. It carries the oxygen, supplies it to the body tissues, right? So the three things which are involved here also, they are the same. I told you the concept is the same: double circulation and exchange of gases. The concept same. ठीक है, exchange of gases के लिए जो हमारा यहाँ पे concept लग रहा है. That is what it is. Haan ji. So this is the alveoli that has to carry the gases, right? Then it passes on to the blood vessel, passes on to the body tissues. ये concept है हमारे पास. Actually, initially क्या होता है कि जब हम oxygen की बात करते हैं, when we are inhaling, inhalation के लिए, inspiration के लिए, जब हम inhale कर रहे हैं, उस time पे क्योंकि ये pressure gradient के against चलता है, ठीक है? आप लोगों ने बाकी चीजें पढ़ी हैं कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट, है ना, जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द मटेरियल्स बाकी होते हैं, ग्लूकोस हो गया या बाकी फूड मटेरियल्स हैं, हमारी किडनीज में भी इवन जो सॉल्ट रिमूवल होता है, तो दैट इज ऑल कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट, है ना. बट हियर द एक्सचेंज ऑफ गैसेस दैट टेक्स प्लेस अक्रॉस द प्रेशर ग्रेडियंट, दिस टेक्स प्लेस अक्रॉस द प्रेशर ग्रेडियंट. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द प्रेशर ग्रेडियंट? ग्रेडियंट टर्म क्या है? ग्रेडियंट मींस हाई एंड लो लेवल. ठीक है, देयर इज अ यू कैन से प्रेशर का डिफरेंस है. ठीक है, एक तरफ अगर हाई प्रेशर है तो दूसरी तरफ लो प्रेशर है. फ्रॉम द हाई प्रेशर टू द लो प्रेशर द थिंग्स मूव इन, राइट? सो दैट इज द एक्सचेंज ऑफ गैसेस में प्रेशर ग्रेडियंट प्लेज अ रोल, नॉट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट. ठीक है, इन एक्सक्रीशन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, इन न्यूट्रिशन कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट, बट हेयर इट इज प्रेशर ग्रेडियंट. ओके, ठीक है. अब यहाँ पे क्या हुआ, जब इनहेलिंग करना है तो मुझे बताओ प्रेशर ऑफ एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन जो है, ये बाहर है तो एटमोस्फेरिक है, और प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन विच इज देयर इनसाइड द लंग्स, इन दोनों में ड्यूरिंग इनहेलेशन कौन सा ज्यादा होता है बताइए. ड्यूरिंग इनहेलेशन द प्रेशर ऑफ एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन and the pressure of pulmonary oxygen, which is greater. हाँ जी, atmospheric is greater and this is less, है ना, क्योंकि atmosphere से अंदर आना है, pulmonary की तरफ आना है, so this is more, right? The pressure of oxygen is more as compared to the in the atmosphere as compared to the pressure of oxygen within the lungs, within the alveoli. This which allows it to rush in. That is from the higher concentration to the lower concentration. So this is the lower concentration area. This is a higher concentration. Pressure. ठीक है, higher pressure zone and lesser pressure zone, lower pressure zone. Got it? Done. ठीक है. अब हमारी alveoli के साथ साथ बिल्कुल लगी हुई है हमारी blood vessels, है ना. यहाँ पे तो मैंने अलग से बना दिया उसका cross section. But now this is all उसके साथ जुड़ी हुई है. अब अगर ये इसके साथ जुड़ी है तो यहाँ पे ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो जाएगी फर्दर, एंड द प्रोसेस विच इज इन्वॉल्व इज द डिफ्यूजन. थ्रू द प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन द ऑक्सीजन गेट्स कंडक्टेड बाय द ब्लड वेसल, इट गोज अक्रॉस द ब्लड वेसल. ये ब्लड वेसल में चली, ठीक है, ब्लड वेसल में चली. अब ब्लड वेसल से वापस फिर से थ्रू डिफ्यूजन ओनली इट गोज एंड पासिस ऑन टू द बॉडी टिश्यूज और द जो भी सेल्स वगैरह हैं. सो अगेन द प्रोसेस हियर टेक्स प्लेस इज द
diffusion. So this is the oxygen which has been given into the cells now through the process of diffusion. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, इसके अंदर क्या है, इस सेल के अंदर क्या हो रहा है? There is already the glucose present, which must have been conducted through the circulatory system again, है ना? So when the oxygen comes, there is a breakdown of the glucose, and what is the resultant? When the glucose breaks in the presence of oxygen, it results in carbon dioxide and water and much amount of energy. That is 36 or 38 ATP molecules of energy, है ना? So ये वाला concept हमारे circles sorry cells में चला, ठीक है? हर cell के अंदर क्या हो रहा है? ये change आ रहा है. अब ये चेंज जब आया तो कार्बन डाइऑक्साइड, देयर इज सरप्लस अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, बट नाउ यू विल बी कंपेयरिंग द प्रेशर ऑफ व्हाट, प्रेशर ऑफ द, अब एक्सहेलेशन करना है, ये होगा एक्सहेलेशन. एक्सहेलेशन के टाइम पे क्या होता है, जो कंसंट्रेशन सॉरी प्रेशर है ऑफ द बॉडी टिश्यूज कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ हम ऊपर जाके बात करेंगे लंग्स में, क्योंकि बाहर थ्रो करना है, अभी फिलहाल रुक जाओ एक्सहेलेशन पे जाते हैं. यहाँ पे भी अगर हम देखेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड क्योंकि प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है, कंज्यूम तो नहीं हो रहा, प्रोडक्शन ज्यादा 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 बढ़ती जाएगी एज इन कंपैरेटिव टू द ब्लड टिश्यूज ब्लड वेसल्स. ठीक है, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड फिर से वापस, दिस इज गोइंग टू एंटर इन टू द ब्लड वेसल्स एंड द प्रोसेस इन्वॉल्व इज अगेन डिफ्यूजन, है ना? तो यहाँ पे कंसेंट्रेशन आएगा कार्बन डाइऑक्साइड का ज्यादा था बॉडी टिश्यूज में और ब्लड वेसल्स का कंपैरेटिवली, तो कार्बन डाइऑक्साइड वापस बॉडी टिश्यूज से निकल के ब्लड वेसल्स में एंटर हो जाए. गेटिंग डन? हाँ जी, समझ आया? ठीक है, अब इसके बाद ये ब्लड वेसल्स में चलती जा रही है, एज सच इट इज गेटिंग ट्रांसपोर्टेड इन द ब्लड वेसल्स, फ्रॉम हेयर इट अगेन गोज बैक इन टू द एल्वियोलर थ्रू डिफ्यूजन from higher concentration to the lesser concentration of the gases. ठीक है, क्योंकि ब्लड वेसल में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत भर गया है, जिसकी वजह से अब उसको ऊपर निकलना पड़ेगा टुवर्ड्स द एल्वियोली. ठीक है, छोड़ना पड़ेगा ब्लड वेसल्स को ताकि नेक्स्ट ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स ब्लड वेसल उठा सके, है ना? समझ आ गई? हमारे पास है तो एक ही आरबीसी ना, ये एक आरबीसी है, उसके ऊपर एक हीमोग्लोबिन लगा हुआ, ये वाला हीमोग्लोबिन क्या करता है, दिस इज हीमोग्लोबिन. अगर तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के साथ चिपका पड़ा रहेगा, अगर इसका बॉन्डिंग रहेगा, तो उस समय के लिए ये यहाँ से ऑक्सीजन नहीं उठा सकता. ऑक्सीजन लेने के लिए इसको पहले कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना पड़ेगा, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो गया, नाउ इट कैन टेक ऑक्सीजन, है ना? समझ गए मेरी बात? तो जब भी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की अवेलेबिलिटी होगी, इट हैज टू बाइंड ईदर वन ऑफ दोस, नॉट बोथ, है ना? टू पिक अप मोर ऑफ द ऑक्सीजन इट हैज टू रिलीज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, अब यहां से निकला एल्वियोलाई के अंदर, एल्वियोलाई के अंदर अब यहाँ पे आपका प्रेशर फिर से चेक होगा, दैट इज एटमोस्फेरिक एंड पल्मोनरी. सो प्रेशर ऑफ एटमोस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड एज कंपेयर टू द प्रेशर ऑफ पल्मोनरी कार्बन डाइऑक्साइड विच इज ग्रेटर, पल्मोनरी इज ग्रेटर एज कंपेयर टू द एटमोस्फेयर, पल्मोनरी इज ग्रेटर. फ्रॉम हेयर हायर प्रेशर जोन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड टू द lower pressure zone of carbon dioxide, the carbon dioxide gas will exit out. ठीक है, so this is how the whole of the exchange of the gases process takes place. यही हमने no doubt double circulation में पढ़ा था, पर वहां पे हमने, मैंने आपको ये बताया विकास शायद क्लास में, कि आपके डायग्राम में, अगर डायग्राम में ये एम्फसाइज कर रहे हैं ऑन द गैसेस, है ना, ओनली गैसेस, here there are no blood vessels, पूरे clusters नहीं show किए हैं, only one blood vessel का cross section दिखा रही हूँ, ये उठा के तो उसे नहीं लेके जाना है ना, तो this concept explains the exchange of gases. हो सकता है आपको ये diagram बना आ जाए और बोले कि ये diagram आपको क्या समझा रहा है, और what conclusion can you draw from this diagram, that is how the exchange of gases takes place throughout the body, ठीक है, involving the lungs, body tissues and the blood vessels, okay. अगर यहाँ पे वो नेटवर्क आ जाए जो हमने बनाया था, रेड एंड ब्लू पाइप्स वाला, आपकी बुक में भी शो किया मैंने, अगर वो सारा कैपिलरी यहाँ पे शो कर दिया, कैपिलरी यहाँ पे शो कर दिया, बीच में हार्ट शो कर दिया, मींस दे आर वर्किंग ऑन मेजर पार्ट्स ऑफ द सर्कुलेशन. ब्लड वेसल देखो सर्कुलेशन, हार्ट सर्कुलेशन, लंग्स के लिए भी उन्होंने लंग्स ही बनाई, बॉडी टिश्यू के लिए भी बॉडी टिश्यू नहीं बनाया,
क्या बनाया, सिर्फ कैपिलरीज, आर्टरी वेन के बिंदु। जब इतना सारा सिर्फ ब्लड ब्लड के कंपोनेंट्स या फिर आप कह सकते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम के कंपोनेंट्स सिखा रहे हैं, दैट डायग्राम शोज द डबल सर्कुलेशन। ये दोनों सेम है बेटा, आप बाद में चैलेंज नहीं कर पाते हो, लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ा सा माइन्यूट डिफरेंस है वो देखना पड़ेगा, ठीक है। नाउ हेयर लाइज योर क्वेश्चन एसर्शन जो कल था हमारा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था, एसर्शन वॉज ब्लड टेक्स अप ऑक्सीजन फ्रॉम द एल्वियोलर एयर, ब्लड इज टेकिंग अप ऑक्सीजन फ्रॉम द एल्वियोलर एयर एंड रिलीजेज कार्बन डाइऑक्साइड ड्यूरिंग एक्सचेंज। अब ये सारा एक्सचेंज हुआ एंड इट हैज रिलीज्ड कार्बन डाइऑक्साइड। रीजन इज द कंसेंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन इज मोर इन एल्वियोलर एयर, द कंसेंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन इज मोर इन एल्वियोलर एयर, ठीक है। एल्वियोलाई की एयर में जो ऑक्सीजन की कंसेंट्रेशन, प्रेशर नहीं कंसेंट्रेशन, क्योंकि ये अंदर भर गई है ना, तो जब ये पहले हमने एच और एल जो लिखा है वो प्रेशर ग्रेडियंट के हिसाब से लिखा, ठीक है। जब ऑक्सीजन अंदर भर गई है तो उसकी कंसेंट्रेशन ज्यादा हो गई, ज्यादा होने की वजह से वो आगे ट्रांसपोर्ट हो रही है। रीजन जो है वो सिर्फ इतना समझा रही है कि ऑक्सीजन की ट्रांसपोर्ट फर्दर इसलिए हो रही है क्योंकि एल्वियोलर एयर में ऑक्सीजन रिच है, यानी ऑक्सीजन बहुत ज्यादा है ना। पर उसने एक्सचेंज का तरीका तो कुछ बताया ही नहीं, वो तो ये बोल ही नहीं रहा, क्योंकि ऑक्सीजन टिश्यूज को सप्लाई होती है, इन टर्न कार्बन डाइऑक्साइड इज टेकन एंड इट इज हैविंग द लेसर कंसेंट्रेशन एज कंपैरेटिवली टू द ऑक्सीजन, है ना। या हम कह सकते हैं कि बॉडी टिश्यूज के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का सप्लाई ज्यादा था एज कम्पेयर टू ब्लड टिश्यूज, इसीलिए वो आगे ट्रांसपोर्ट हो पा रहा है टुवर्ड्स द एल्वियोलर, है ना। सो योर एसर्शन एक्सप्लेन्स बोथ द पाथवेज, द रीजन इज एक्सप्लेनिंग ओनली वन सेल, it is not explaining why it has been exchanged, how it has been exchanged, theek hai, that is why the answer was not an explanation for assertion, the answer will be b, okay, b mein galat nahi hoga, b to hamara sahi hai answer, ye dekho correct answer is b, it is not the correct explanation of a, aapne galti se kuch aur press kar diya hoga button। ए बी यहाँ पे एक्चुअली क्या है कि आपको ए बी सी डी लिखा नहीं आता, यू आर जस्ट हैविंग द रेडियो बटन, है ना। तो मे बी इन कंफ्यूजन यू हैव मार्क्ड फॉर द करेक्ट एक्सप्लेनेशन। नहीं बेटा, ये जिस बच्चे ने मुझे भेजा है ना उसने ए में आंसर दिया था और वो आंसर गलत था, और सही आंसर ये है बी आंसर, बी आंसर सही है जिसमें ए और आर ट्रू है, आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन, ओके, ठीक है। हाँ जी, क्लियर है, ठीक है। सो दिस एसर्शन रीजन दैट एक्चुअली बिलोंग्स टू दिस कंसेप्ट, राइट। हाँ जी, सो एनी अदर कंसेप्ट, एनीथिंग यू वांट टू, सॉरी, एनी अदर क्वेश्चन। हाँ जी, फंक्शनिंग ऑफ किडनी, किडनी फंक्शन इज टू प्योरीफाई द ब्लड, रिमूवल ऑफ ऑल द एक्सेस सॉल्ट्स फ्रॉम द बॉडी। हाँ, तो वो मैंने कल आपको करवाए थे, बोमेन कैप्सूल जो होता है वो फिल्ट्रेशन में हेल्प करता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में, उसके बाद रीअब्सॉर्प्शन और ट्यूबुलर सेक्रीशन जो होती है वो सारी रीनल ट्यूब्यूल्स करती है। कल हमने लिखी थी ना, तीन तरह की रीनल ट्यूब्यूल्स होती है, पीसीडी, लूपोफेनले एंड डीसीडी, ठीक है। तो उसके हिसाब से चलता है, ठीक है। हाँ जी, दो स्टेप जो है वो रीनल ट्यूब्यूल करती है, एक स्टेप पहला ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन वाला बोमेन कैप्सूल करता है। हाँ जी अमृतपाल, मैम ब्लड के बारे में बता दो, ब्लड और प्लेटलेट्स, ब्लड के फैक्टर्स, फैक्टर्स जो आपने कल भेजा टेस्ट में डाला था, विटामिन्स किसमें ज्यादा होते हैं किसमें कम होते हैं, कंपोनेंट्स, राइट। द कंपोनेंट्स ऑफ द ब्लड, दे आर फोर कंपोनेंट्स आर देयर एक्चुअली। फर्स्ट इज द प्लाज्मा, ठीक है। ब्लड कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं, सबसे पहला है प्लाज्मा, द प्लाज्मा दैट कंप्राइजेस ऑफ वॉटर, है ना। दिस इज अ मेजर, सबसे बड़ा जो हमारा कंपोनेंट है वो है प्लाज्मा, क्योंकि प्लाज्मा के अंदर ही जो सारे क्या कह सकते हैं हम, बाकी के सारे फॉर्म्ड एलिमेंट्स, इनको हम इकट्ठा बोलते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट्स। मतलब ब्लड कंपोनेंट्स दो तरह के होते हैं, एक होता है प्लाज्मा, दूसरा होता है फॉर्म्ड एलिमेंट्स। फॉर्म्ड एलिमेंट्स मीन्स जो उसके अंदर के सेल्स बने हैं, सेल्स यानी आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज और प्लेटलेट्स, ठीक है। प्लाज्मा जो है दैट इज नियरली 70% वाटर and it is also having the rich you can say supply of the proteins in it, it is richly supplied by the proteins, number of proteins are present, mind one thing always,
all the proteins are not enzymes, but all enzymes are proteins, है ना? तो हमारी reactions के लिए जितने enzymes चाहिए हैं वो भी यहाँ पे present हैं. So enzymes along with the proteins, they are present in the plasma. ठीक है? So enzymes सारे proteins होते हैं, लेकिन सारे के सारे proteins जो हैं वो enzymes नहीं होते. ऐसा जरूरी नहीं कि सारा प्रोटीन जितना बन रहा है हमारी बॉडी में वो एंजाइम है, पर एंजाइम जितने बन रहे हैं वो सारे प्रोटीन है. ठीक है? एंजाइम्स बिलोंग टू द कैटेगरी ऑफ प्रोटीन्स, राइट? सो दिस इज अ 3D मास इन विच ऑल द डिफरेंट कंपोनेंट्स विल बी कैरिड इन. ठीक है? अब आपने नेक्स्ट पढ़े, हमारे पास तीन तरह के फॉर्म्ड एलिमेंट्स हैं. व्हाट आर दीस? आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज एंड प्लेटलेट्स. ठीक है? अब इनके काम क्या क्या है? प्लाज्मा का काम है इन सब चीजों को हेल्प करना और कैरी करना, है ना? जो फ्लूइडिटी है प्रोवाइडेड है ब्लड की, उसको फ्लूइड टिश्यू कहते हैं. दैट इज ओनली बिकॉज ऑफ द प्लाज्मा, राइट? नाउ आरबीसी, रेड ब्लड सेल्स, एज द नेम इज रेड, सो दे आर हैविंग द एसोसिएशन विद द प्रोटीन, दैट इज हीमोग्लोबिन. हीमोग्लोबिन प्रोवाइड रेड पिगमेंट. ठीक है? आपको ये पूछा जा सकता है रेड पिगमेंट प्रोवाइडिंग मटीरियल का नाम बताइए, तो दैट इज हीमोग्लोबिन. ठीक है? सो दिस इज अ हीमोग्लोबिन इज एसोसिएटेड विद द आरबीसी, जो अभी हमने यहाँ पे डायग्राम भी बनाया. डिस्क शेप इज आरबीसी एंड दिस इज एचबी. ठीक है? जस्ट अ रिप्रेजेंटेटिव. तो ये क्या है? आरबीसी का पहला काम क्या है? दे आर हैविंग द हीमोग्लोबिन, राइट? सेकेंड इज दे आर हैविंग द अफिनिटी फॉर गैसेज लाइक ऑक्सीजन एज वेल एज कार्बन डाइऑक्साइड. दोनों गैसेस के लिए अफिनिटी है. अफिनिटी मीन्स लव फॉर द गैसेस. ठीक है? हीमोग्लोबिन के पास ऑक्सीजन पड़ा हो तो ऑक्सीजन उठाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड पड़ा हो तो कार्बन डाइऑक्साइड उठाएगा. ठीक है? दोनों में अगर उसके पास प्रेजेंस है तो ऑक्सीजन की ट्रांसपोर्ट पहले करवाई जाएगी, क्योंकि ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट हमारे में. ठीक है? तो एक हीमोग्लोबिन अगर खाली पड़ी है तो उसके लिए ऑक्सीजन पहले ट्रांसपोर्ट होगी, कंडक्ट होगी, वापसी में वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो पकड़ सकता है. ठीक है? आफ्टर सप्लाइंग द ऑक्सीजन, राइट? सो दिस इज आरबीसी, राइट? सप्लाई ऑफ द गैसेस टू द वेरियस बॉडी पार्ट्स प्लस अलोंग विद द रेड कलरेशन ऑफ द ब्लड, दैट इज ऑल बिकॉज ऑफ द आरबीसी, राइट? डब्ल्यूबीसी ऑन द अदर हैंड, दीज आर द व्हाइट ब्लड सेल्स, दे एक्चुअली प्रोवाइड द इम्यूनिटी. दीज आर द वेरी आई कैन से इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ अवर इम्यून सिस्टम, राइट? बिकॉज दे फाइट अगेंस्ट द अदर फॉरन pathogens. जो भी pathogens हमारी बॉडी में आते हैं, इन्वेट करते हैं, उनकी किलिंग एक्शन जो है वो डब्ल्यूबीसी से किए जाते हैं. ठीक है? नेक्स्ट आर द प्लेटलेट्स. प्लेटलेट्स प्रोवाइड द ब्लड क्लॉटिंग, है ना? ब्लड क्लॉटिंग के लिए अब आपने पढ़ा, सबसे पहले जब ये ब्लड क्लॉटिंग में क्या होता है, देयर इज यू कैन से एक्टिवेशन ऑफ द thrombokinase. Thrombokinase कहाँ से आया? प्लाज्मा से, क्योंकि मैंने अभी क्या बोला, उसके अंदर बहुत सारे प्रोटीन्स हैं. ठीक है? जैसे ही चोट लगती है, एक्टिव साइट होती है, डायकेटाइनिक आयंस, जैसे कैल्शियम आयंस है. ठीक है? डायकेटाइनिक आयंस की प्रेजेंस में प्लेटलेट्स एक्टिवेट होते हैं एंड दे स्टार्ट रिलीजिंग द कंपोनेंट्स दैट विच एक्टिवेट्स द थ्रोम्बोकाइनेसिस. ठीक है? ब्लड क्लॉटिंग जो आपको हमने करवाई है, इट्स अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस. प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन बन जाएगा, थ्रोम्बिन ने जाके आगे फिब्रिनोजेन को फिब्रिन बना दिया, खत्म, है ना? इतना सा काम. लेकिन एक्चुअल में ये इतना सा काम नहीं. इट इन्वॉल्व्स नंबर्स ऑफ द फैक्टर्स एंड द विटामिंस. मतलब उसमें 11 तो फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं जो रिएक्शंस करते हैं, बाय प्रोडक्ट्स बनाते हैं, एंड फाइनली विटामिंस की प्रेजेंस में प्लस फाइनली इट मेक्स अ क्लॉट. टू मेनी ऑफ द एंजाइम्स एंड द फैक्टर्स एंड द विटामिंस दे आर इन्वॉल्व फॉर दिस चेंज, ब्लड क्लॉटिंग. बट आपके लिए सिंपल किया है, थ्रोम्बोकाइनेज ने क्या किया, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट किया. Thrombin so formed will be further converting the fibrinogen and fibrin. Fibrinogen to fibrin sorry. ठीक है? आपको मैंने शायद किसी टेस्ट में ये क्वेश्चन डाला था कि इनमें से कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट है उसके अंदर, प्लाज्मा के अंदर. अब प्रोटीन जो है हीमोग्लोबिन है, अगर तो नाम है आपको पता चल जाएगा. नहीं है तो थ्रोम्बोकाइनेज नाम लिख सकते हैं, है ना? पहले वो इनएक्टिव पड़ा था, है तो प्लाज्मा के अंदर ना, तो थ्रोम्बोकाइनेज लिख सकते हैं. प्रोथ्रोम्बिन लिख सकते हैं, प्रोथ्रोम्बिन भी होता है ना, प्लाज्मा के अंदर ही प्रेजेंट होगा, क्योंकि पहले वो भी इनएक्टिव पड़ा तो था इनएक्टिव था. अब ये प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन में कन्वर्ट हुआ है. थ्रोम्बिन इज नॉट एज सच फाउंड इन द प्लाज्मा, क्योंकि थ्रोम्बिन बना है कन्वर्जन से.
ठीक है, फिर फिब्रिनोजेन भी वहीं पे पड़ा है प्लाज्मा के अंदर, क्योंकि वो पहले क्या था, सोलबलाइज था, अभी इनसोलबल हो गया। सो जो हमारे पास रिएक्टेंट साइड पे चीजें हैं वो पहले से ही प्रेजेंट है प्लाज्मा में। तो मैंने एक क्वेश्चन डाला था आपको शायद कि इनमें से कौन सा प्रोटीन है या नहीं है, समथिंग लाइक, तो उसमें मैंने प्रोथ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन, हीमोग्लोबिन ये सब लिखे थे। थ्रोम्बिन वॉज नॉट द यू कैन से द प्रोटीन विच वॉज फाउंड इन द प्लाज्मा, ब्लड प्लाज्मा। ओके, गेटिंग? हाँ जी, ठीक है। सो ये कॉम्पोनेंट्स हैं, ये इनके ब्रॉडर फीचर्स हैं, अदरवाइज आपको ये डिटेल्स में करवाया है। एक कंसेप्ट आपको ब्लड प्रेशर का भी करवाया है, व्हाट इज द डिवाइस विच इज यूज टू मेजर दैट ब्लड प्रेशर? हाँ जी, एनी वन? द डिवाइस कॉल्ड एज, व्हाट इज द नेम ऑफ दैट डिवाइस विच इज यूज टू चेक और मेजर द ब्लड प्रेशर? It's always Amritpal raising the hand. Why others are not raising the hands? Huh? Okay, Amrit, yes, tell me. Bolo Amrit, unmute karo. Sphygmomanometer. Sphygmomanometer. This is sphygmomanometer. This is sphygmomanometer. Sphygmomanometer, very nice. So this is the device which is used to measure the blood pressure. Two types of the blood pressures you have studied. What is the normal range of the blood pressure? Yes, Jasleen. What is the normal blood pressure? Ma'am, normal blood pressure is 120 by 80. Yes, 120. So, agar hume color diastolic and systolic blood pressure puchhe, which is a diastolic blood pressure? 120 is diastolic, 80 is diastolic. Diastole means relax mein pressure kam padega na, so 80, okay? So this, yes, is diastolic. This is diastolic blood pressure and 120 is systolic blood pressure. But when you are writing the systolic or the diastolic blood pressures, you don't only write 120, you also mention the unit. What is that unit? Mm of mercury. Yes, it is millimeter of mercury. Mercury symbol is Hg. ठीक है, so ये concepts हैं आपके। बाकी आपका extra knowledge boxes जितने given हैं आपकी NCERT में वो अच्छे से पढ़ने हैं। NCERT book thorough read करनी है। I'm time and again I'm saying you are to read each and every word of your NCERT, each and every word of the NCERT. Okay. Excuse me, ma'am. हाँ जी जसलीन मैम, जो आपने प्लाज्मा के कंपोनेंट्स बताए वो एक बार रिपीट कर दो। प्लाज्मा के जो फाइब्रोजन मैंने बोले थे कि इनमें से कौन सा प्रोटीन नहीं है, ठीक है, और आप लोगों को ये ब्लड क्लॉटिंग करवाया तो उसमें हमने बोला था कि प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेट हो जाता है, तो प्रोथ्रोम्बिन इसका ही मेंबर हुआ है ना, क्योंकि पढ़ा तो पहले प्लाज्मा के अंदर था, अब वो एक्टिवेट हो गया। दूसरा फिब्रिनोजेन जो पहले सोलबल था, अब वो दोबारा इनसोलबल हो जाएगा बाय द चेंज ऑफ थ्रोम्बिन, इन द प्रेजेंस ऑफ थ्रोम्बिन फिब्रिनोजेन फिब्रिन बन जाएगी। तो पड़ी कहाँ पे है फिब्रिनोजेन? फिर से प्लाज्मा में ही है, वहीं से ही चेंजेस ला रही है, ठीक है। एंड अबव ऑल देयर इज हीमोग्लोबिन एज द प्रोटीन। सो ये सारी की सारी, ये तीनों जो है, ये तीनों है प्रोटीन जिसके अंदर, जिनके नाम आपको मैंशन किए थे। प्लस अगर थ्रोम्बिन या फिब्रिन लिखते हैं सो दे आर नॉट द प्रोटीन्स विच आर फाउंड इन द प्लाज्मा, दे विल बी फॉर्म्ड लेटर ऑन एज अ रिजल्ट ऑफ द रिएक्शन, राइट? इवन थ्रोम्बोकाइनेज है ना, दैट इज ऑल्सो एक्टिवेटेड बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द प्लेटलेट्स एक्टिवेटेड, बीन एक्टिवेटेड, दे ऑल्सो स्टार्ट सेक्रेटिंग द थ्रोम्बोकाइनेज, दैट इज एन एंजाइम विच इज अ प्रोटीन। ओके, डन। It is not initially there, but it will be secreted later on, right? In the presence of dicationic ions. Dicationic ions क्या होते हैं? Dicationic ion. क्या होता है dicationic ion? Like a calcium ion, magnesium ion, dicationic ion. ठीक है? Di means two, cation means positively charged ions. Okay? So in the presence of dicationic ion, this undergoes a change called as a blood clot. And you done? Anything else? So I have revised the whole syllabus of yours.
And I hope you are all well prepared with the concepts, because your MCQs, we are actually going to just look for the concepts. This is. So this is the concept is ki aapko yahan pe sare chapter mein, kyunki you are having only one chapter, hai na? You are having only one chapter for your term one. Your term one exams are going to happen in November or December, but these are your pre-boards, right? A full-fledged preparation is required. You must be fully prepared with all the concepts actually. Not the rote learning is required. Here nothing is like ki you aap ye skip kar sakte ho, aap wo points chhod sakte ho. Aapko har cheez padhni hai, theek hai? NCERT ka har ek cheez padhna hai aapko. बायो सब्जेक्ट में एनसीईआरटी से बाहर अगर कुछ आएगा तो वो कंसेप्ट बेस्ड आएगा, नहीं तो कुछ नहीं, ठीक है? एनसीईआरटी से बाहर कुछ भी नहीं आता है, और अगर आएगा तो दैट विल बी कंसेप्ट बेस्ड. कंसेप्ट लगा के आपसे चीज पूछी जा सकती है कि ये कैसे हो सकता है. जैसे अभी सेशन रीजन बना तो है तो वही कंसेप्ट था हमारा, है ना, बट हमने क्या किया उसको अच्छे से सॉल्व नहीं कर पाए हम लोग. काफी बच्चों ने इसमें गलती करी होगी. सो दिस इज द कंसेप्ट दैट you should be well aware about the knowledge of the topic and thorough reading again and again and again. I'm saying that NCERT thorough reading is required for your preparation of the exams, right? You have given the revision test, that is all the two revision tests, one and two of yours. Full syllabus has been prepared already. Aapke bahut sare tests ho chuke hain, bahut sare MCQs aapko mil chuke hain. Aap unko revise kar sakte hain, aap unko dobara dekh sakte hain. And you can just prepare for this, right? Also, there is a number of resources are available on the internet. If you type na session reason questions of chapter life processes class 10, so dheer questions aayenge session reason ke case based dheer of dheer aayenge. Okay, same with the MCQs. You just have a reading, have the full concept clear, and then follow your internet resources for half an hour. Let's say aapne kitne MCQs solve kiye, ye check karte jao. ठीक है, क्योंकि अप्रोक्सीमेट आपको हाफ एन आवर ही मिलेगा एक सब्जेक्ट के लिए, पर यहाँ पे पार्टीशन नहीं होगी इस पेपर में. ठीक है, दिस इज अ मिक्स पेपर, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो मिक्स पेपर इज देयर. ओवरऑल यू आर गोइंग टू अटेम्प्ट 50 क्वेश्चंस व्हिच विल बी देयर इन योर पेपर. दैट इज फॉर अटेम्प्टिंग 50 क्वेश्चंस यू आर गोइंग टू गेट 90 मिनट्स. 50 क्वेश्चंस इन 90 मिनट्स, एंड दीज 50 क्वेश्चंस, ये 50 के 50 क्वेश्चंस आपके लिए अटेम्प्ट करने को है. They all are compulsory. ठीक है, your sample paper consists of 60 questions out of which you are to do 50. ठीक है, that will be seen in the November exam. जो CBSE से आएंगे वो आपको ऐसी choices दे सकते हैं, लेकिन हमारे internal exam में you are going to get all 50 for compulsory. ठीक है, no one is going to think of this कि मैम marks तो 40 लगने हैं, तो शायद हमें लगा कि हमने 40 questions करने थे. ये गलती अपने दिमाग में मत बिठाइए, ये गलत फहमी अपने दिमाग में मत बिठाइए. मार्क्स 40 होंगे तो आपकी खुद हम कन्वर्जन करेंगे, वो हमारा काम है. आप लोगों ने 50 के 50 क्वेश्चन करके जाने हैं, अंटिल अनलेस इट इज नॉट आस्क्ड इन द इंस्ट्रक्शंस. ठीक है, इंस्ट्रक्शन में ऐसा लिखा है कि अटेम्प्ट एनी 40 आउट ऑफ दीज 50, ऐसा वैसे है नहीं है, क्योंकि इंटरनल्स में कभी भी चॉइस नहीं मिलती. ठीक है, इंटरनल एग्जाम में कभी भी चॉइस नहीं मिलती है. You have to attempt 50 questions in 90 minutes. That's it. Okay, and it's a mixed question paper. That is all PCB mixed. Some questions will be physics, some of chemistry, then of bio, followed by again physics. ऐसा करते हैं. ठीक है. 3 case studies are there. हाँ जी अमृत. हम paper जो board के ऊपर तो उसमें 60 questions आएंगे, 60 में से 50 करने हैं हमने. बच्चे वो board का paper है ना. Internal हमारे शुरू से यहाँ पे आपको कभी भी choices नहीं देते हम. Internal paper में आपके बोर्ड पेपर में हमेशा सब्जेक्टिव में भी चॉइसेस रहती थी, लेकिन हम यहाँ पे कभी भी प्री बोर्ड में आपको चॉइसेस नहीं देते हैं. ठीक है, यू हैव टू अटेम्प्ट. ये प्री बोर्ड है कि हमारे सिंपल हाफ ईयरली है. मैम तो ममता मैम कह रहे थे कि अक्टूबर में आपके, सॉरी अक्टूबर में आपका फिर से प्री बोर्ड होना है. ये आपका प्री बोर्ड है बच्चे, आपका बोर्ड तो टर्म वन में हो रहा है ना नवम्बर में. इफ देयर विल बी पॉसिबिलिटी देन देयर कैन बी प्री बोर्ड टू. अगर पॉसिबिलिटी हुआ बीच में, टाइम अगर हुआ और मैनेजेबल हुआ, तो प्री बोर्ड 2 हो सकता है बीच में, बट दिस इज योर प्री बोर्ड, राइट? एज सच अगर हम अपने पिछले पेपर्स की बातें करें तो वहां पे भी ऐसे ही होता था. प्री बोर्ड हमारे 2 टाइम होते थे, फिर हम फाइनल्स के लिए जाते थे, 1 इन दिसंबर 1 इन जनवरी.
है ना, तो आपके भी ऐसे हो सकते हैं, वन इन सेप्टेम्बर, नेक्स्ट इन अक्टूबर, है ना, हो सकता है, एवरीथिंग इज पॉसिबल. You should be prepared. If you are prepared once, then you are prepared till November. You are fully prepared. What are happening? Then no problem. No worries. No worries. Right? Chalo. All the very best to all the students for your exams. Prepare well. Do very good. And may all you win with the very good marks. Right? So all the very best to all of you. God bless you.